भाई ये क्या था? ओ भाई सुपर बाइक की तरह आवाज आ रही है यार। ओ भाई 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 क्या आवाज आ रही है यार। ओ 1992 मॉडल। हेलो गाइस, राम राम सबको। तो आज की वीडियो में सबका बहुत वेलकम है। तो गाइस आज की वीडियो की लोकेशन यहाँ से कुछ स्टार्ट हो रही है और ये रहा हमारे पास यामाहा RX 100 और हम करने वाले इसको राइड और अपने बाकी राइड करेगा राहुल। तो भाई ये करेंगे हमारी पिछले वीडियो शूट, क्योंकि राहुल को अच्छे से आता नहीं है वीडियो शूट करना। बाकी सिनेमैटिक लो और यार जो रिएक्शन मिलने वाला है ना, कसम से यार जो रिएक्शन मिलने वाला बाइक से क्या है बोलूँ यार। बाकी वीडियो लास्ट तक देखना, लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना एक एक। तो मिलते सीधा आपको सेटअप नगर के लिए। हमारी RX वहाँ पे खड़ी है। ओ भाई ये भाई इसके पीछे पीछे कर रहा है बंदा, ये तो अच्छी बात है नहीं है। बाकी अपना सेटअप पूरा रेडी है, जा रहे। बाकी धूप वगैरह नाका वगैरह लगा था आगे पलमा वाली साइड, तो क्या सीन बनेगा बाकी देखेंगे। ओह ठुक गया था चाचा। तो भाई हमारा पार्क के पास आ गया जवाहर वाली। ओ भाई भाई देखो ये बिना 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 किसी इंडिकेटर किसी चीज के बिना चलते हैं ये। ओ चाचा ये कहाँ से निकल रहे हो? चाचा क्या कर रहे हो? ये रिएक्शन क्या कर रहे हो भाई साहब? भाई रिएक्शन और आवाज चेक करो यार। अभी जो आपके पास चीज आने वाली है ना। A few moments later. अभी इसको टायर का पंचर लगवा के मिला। तो गाइस ये कुछ प्रोसीजर है RX के टायर का। भाई ये चीज क्या होती है? ये चक्के के जो मोटर होती है। हाँ इसका तो बड़ा तामझाम रहता बाइक का, है ना? तो गाइस ये क्या कर रहे हो? आज आपका भाई यहाँ पे तो भाई कर यहाँ चेक करो बाहर यार। ओ भाई ये क्या कर रहे हो? ओ भाई गाइस आवाज सुन रहे हो? ओ हो भाई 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 आगे चल, आगे आगे आ गया। ओ भाई ये क्या था? ओ भाई ये क्या था यार? ओ भाई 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 तो गाइस रिएक्शन चेक कर रहे हो यार हम साइकिल।
ओ भाई क्या पावर है यार, क्या पावर है यार, क्या पावर है। गाइस ये क्या कर रहे हो भाई। भाई क्या रिएक्शन है यार भाई। तो गाइस यार ये चेक करो यार, बाकी बंदा आगे से वीडियो बना रहा है यार। गाइस क्या रिएक्शन मिल रहे यार। तो भाई ये रिएक्शन चेक कर सकते हैं यार, बाकी यार ये चेक कर रिएक्शन। रिएक्शन चेक कर रहे हैं और ठुके थे यार। ओ भाई सुपर बाइक की तरह आवाज आ रही है यार। ओ भाई क्या आवाज आ रही है यार। ओ भाई मानना पड़ेगा यार। बाकी और पुलिस वालों के रिएक्शन लेना आगे से, ठीक है? आराम से चल रहा है भाई, टेंशन ना ले। पुलिस वालों का चलो रिएक्शन लूंगा। चलो आप चल ना भाई, चलो चल पुलिस वालों के रिएक्शन लेना, आराम से चलना। पुलिस वालों के रिएक्शन लेना, आराम से चलना। और तू आगे चलना। भाई जी भैया तगड़ी है ना। RX 100 1992 मॉडल। हाँ बनवाई है यार, ठीक है ना। और पीछे रुकना था ना। भाई क्या रिएक्शन मिल रहे हैं यार। भाई इधर से रिएक्शन चेक कर रहे हो भाई। R15 वाला जा रहा है यार, यामा की गाड़ी है। ओ भाई गाइस यार गाइस ये चेक कर रहे हो। क्या जाना मेरी जान। और बैठे चल रहा है ऊपर बुला के रहे, सारी मेरी वीडियो शूट कर रहे। तो गाइस ये चेक कर रहे यार, बंदा आ गया। चले तगड़ी बाइक है ना। गाइस सुपर बाइक की तरह आवाज आ रही है यार। क्या बोल रहा है?
सुपर बाइक की तरह भाई ना स्काई सुपर बाइक आगे फेल है यार। 100 सीसी में सुपर बाइक की तरह आवाज दे रही है गाड़ी यार। तो यार वो मेरे बंदे ही पीछे रह जाते वीडियो वाले यार। गाइस ये चेक कर रहे हो? ओ भाई यार गेरे नहीं बढ़ रहे यार। भाई का रिएक्शन चेक कर रहे यार। गाइस रिएक्शन चेक कर रहे यार गाड़ी पे। ओ हो रिएक्शन लो भाई। वो उधर से रिएक्शन लेना, क्या कर रहा? तू इधर हो ना राहुल, तू इधर हो, मेरे को उधर से रिएक्शन लेने दे। गाइस यार ये चेक करो भाई, पीछे बंदे मारे, चेक करो। ओ भाई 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 नहीं भाई तगड़ी है ना। गाइस यार ये बात चेक करे यार। भाई बम है, बम यार। ओ भाई आगे पीछे सारी रिएक्शन चेक करे यार। क्या यार ये वो है ना। ओ यार इसमें वो है ना, टूटी ऑयल बढ़ता है ना, क्यों दौड़ने में भी है। दौड़ दी बड़ी खतरनाक है यार ये। कोई पता नहीं यार, मेरी थोड़ी ना। माइलेज का मतलब होगा ना 100 का पता नहीं यार, वो मोटे वाले किया। भाई आगे हो जाओ। गाइस यार मेरे बल्ले में तुम्हारी बचाई हुई है। भगा भाई ये क्या कर रहे हो? ओ भाई आवाज देगा यार। यार भी बड़ी खतरनाक आवाज आती है। ओ भाई भाई क्या आवाज है यार, सुपर बाइक की तरह। भाई रिएक्शन चेक कर रहे यार। ब्रेक है ठीक है यार। ये वाली बात बड़ी भाई इसका स्टॉक इंजन है, स्टॉक हर चीज स्टॉक है। इसको बोलना आगे हो यार। थसड़ की भी ऐसी बात थी। किसके? गाइस रिएक्शन चेक करे यार। रिएक्शन चेक करे यार। ये वाली बात है। गेट हो गया। गाइस क्या आवाज है। ज्यादा नहीं, रेक्शरी बस नहीं चले चलो नहीं ऊपर जाना ही नहीं। चलो मुड़ो। A few moments later. कैसे रिएक्शन चेक कर रहे?